أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو بنیادی طور پر اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں اسی کی تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کیا کریں اور اسی کی تسبیح گیت گایا کریں چنانچہ ارشاد ہوا وما خلق الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وصحابہ وبارک وسلم ہے اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے عبوس فرمایا اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا اللہ رب العزت نے امام الہدیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگون قسم کی صفات کو آپ کی ذات قدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی دکھوں کی کوئی گھڑی اور خوشیوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو اپنی نصرت کو اور اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت اشرف الانبیاء والمرسلین حضرت خاتم النبیین جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر میں نازل فرما دیا تھا اسی کتاب حمید کے ایک انتہائی فصیح و بلیغ عنوان
जिसका ताल्लुक हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क़दस के हवाले से हमारी जिम्मेदारियों के साथ है। मैं अपनी जंगुदारिशात को गुज़श्ता कई खुतबात जुमा से आप हजरात के गोशगुजार करने की जस्तजू कर रहा हूँ। हजरात ग्रामी कदर मैंने इस ज़िमन के अंदर हजरत रसूलुल्लाह के शरफ़ की बात की, आपकी अजमत की बात की, आपके साथ वालेहाना मोहब्बत की बात की और आपकी मोहब्बत को अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत के बाद सबसे ज़्यादा अहमियत देने की बात की। उसके बाद मैंने इत्तिबाए रसूल के अजीम शान फसीह व बलीग उनवान के हवाले से अपनी जंग गुजारिशात को आप हजरात के गोश गुजार किया और इस बात को आप हजरात के सामने रखा कि हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना ये मामूली काम नहीं है, ये इतना बड़ा काम है कि जो ये काम करता है अल्लाह तबारक व ताला की उसके बारे में ऐलान है फत्तबियूनी युहिब्बुकुमुल्लाह कि अल्लाह तबारक व ताला उसको अपनी मोहब्बतों का मरकज़ व महवर बना लेते हैं। और जिसने आपकी इताअत की है उसने फ़कत एक इंसान की इताअत नहीं की, एक शख्सियत की इताअत नहीं की, एक हस्ती की इताअत नहीं की, बल्कि मन युतिर रसूल फ़कत अता अल्लाह, जिसने आपकी बात को माना है दर हकीकत उसने मालिक कायनात की बात को माना है। लेकिन हजरात ग्रामी कदर इसके साथ साथ मुशाहदा तजर्बा इल्म इस बात को समझाता है कि हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के रास्ते में बहुत सी रोड ब्रेकर्स, बहुत से ऑब्स्टेकल्स, बहुत सी रुकावटें हाइल हैं। उन रुकावटों को अबूर किए बगैर इंसान दर हकीकत हकीकी मानों में इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शर्फ अजीम से बहरावर नहीं हो सकता। मैंने इस ज़िमन में आबा की तकलीद की बात की, अपने मजहबी रहनुमाओं की अंदी तकलीद की बात की, मैंने इस ज़िमन के अंदर सियासी रहनुमाओं को आइडियलाइज करके उनके स्टेटस को एग्जेजरेट करने की बात की, उसमें गुलूफ करने की बात की, मैंने इस ज़िमन के अंदर बुरी सोहबत का जिक्र किया, बैड कंपनी का जिक्र किया, मैंने इस ज़िमन के अंदर लालच का जिक्र किया और लालच के ज़िमन के अंदर मैंने माली लालच के साथ साथ हुसन का जिक्र, रानाई का जिक्र, ओहदे का जिक्र किया। और फिर मैंने आपके सामने खौफ के हवाले से एक तवील गुफ्तगू की कि हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के रास्ते में कई मरतबा खौफ का बहुत बड़ा चैलेंज जो है इसका भी सामना करना पड़ जाता है। हुक्मराना ने वक़्त अथॉरिटी वाले लोग और मनसबदार लोग कई मरतबा किसी और डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं और फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकादा कुछ और होता है। ऐसे आलम में हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना यकीनन बहुत बड़े हौसले की बात होती है, बहुत बड़े चैलेंज की बात होती है। तकादा तो यही होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा को किया जाए, लेकिन हुक्मराना ने वक़्त का दबाव और अथॉरिटी वाले लोगों का असर और रसूख, उनकी धमकियाँ, उनके थ्रेट्स इंसान के कदमों के अंदर जुम्बश पैदा करने की, लर्दश पैदा करने के लिए एक बहुत बड़ा सबब बन जाते हैं। इस ज़िमन में मैंने आपके सामने कुरान मजीद की एक आयत का भी जिक्र किया जिसका ताल्लुक फिरौन के साथ था, फमा मन अली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुम मिन कौमिही अला खौफिम मिन फिरौन व मलाइहिम मन यफ्तिनहुम, कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत सच्ची थी, पक्की थी, ठक्की थी, रोशन थी, उजली थी, साफ सी, सुथरी थी, ऊंची थी, आला थी, अरफा थी, लेकिन फमा मन अली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुम मिन कौमिही अला खौफिम मिन फिरौन व मलाइहिम अन यफ्तिनहुम, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोग और फिरौनियों के बाज लोगों ने आपकी दावत को कबूल किया इसलिए कि फिरौन की हैबत व हशमत, दबाव, उसका रोब दबदबा लोगों के लिए बहुत बड़े फितने का सबब बन चुका था। हजरात ग्रामी कदर मैंने असहाबुल हुदूद का जिक्र किया, मैंने सय्यदा आसिया का जिक्र किया, मैंने आपके सामने फिरौन के मनसब और ओहदे को ठुकराने वाले जादूगरों का जिक्र किया और उसके साथ साथ मैंने अकाबिर सहाबा का जिक्र किया, सैयदना बिलाल का जिक्र किया, सैयदा सुमैया का जिक्र किया, सैयदा जुन्नैरा का जिक्र किया, फिर मैंने अजीमुशान अइम्मा का जिक्र किया, हजरत इमाम मालिक का जिक्र किया, हजरत अहमद इब्ने हम्बल का जिक्र किया, हजरत इब्ने तैमिया का जिक्र किया और मादी करीब में शहीद हो जाने वाले उलमाए अहले सुन्नत और उलमाए अहलुल हदीस का जिक्र किया। हजरात ग्रामी कदर ये इत्तिबाए रसूल का एक मुकदमा था जिसको मैंने आप हजरात के गोशगुजार करने की जस्तजू की। आज मैं आप हजरात के सामने हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क़दस के हवाले से मजीद कुछ जिम्मेदारियों को आप हजरात के गोशगुजार करके अपनी बात को मजीद आगे बढ़ाऊँगा। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
अल्लाह की जमीन के ऊपर सबसे ज्यादा इज्जत वाली शख्सियत हैं। अल्लाह ने इस अमर का ऐलान फरमा दिया, वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीना वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यालमून। मुनाफिक चाहे इस बात को पहचाने या ना पहचाने, भांपे या ना भांपे, इस हकीकत की तह के अंदर पहुंचे या ना पहुंचे, लेकिन हकीकत यह है कि इज्जत अल्लाह के लिए है, हजरत रसूलुल्लाह के लिए, हर अहले ईमान के लिए है। हजरात ग्रामी कदर, मारूजी दुनिया के अंदर, कंटेम्प्रेरी दुनिया के अंदर हमने इस बात का मुशाहदा किया कि दुनिया वालों ने जमहूरियत को माना, हुर्रियत फिक्र को माना, आज़ादी इजहार को माना, लेकिन इसके बावजूद एक इंसान की इज्जत को नाजायज तौर पे उसको बदनाम करना, उसके बारे में हरदा सराई करना, इस चीज़ के बारे में बकायदा तौर पे कानून सादी की गई और पूरी दुनिया के अंदर हद के इज्जत और डिफेमेशन के कवानीन को बनाया गया और इस बात को तस्लीम किया गया कि कोई इंसान हाँ कितनी भी मरी कितना भी चाहे आज़ादी इजहार का प्रचार करना, लेकिन वो किसी इंसान को बगैर वजह के बदनाम नहीं कर सकता, बगैर वजह के रुसवा नहीं कर सकता, बगैर वजह के जलील नहीं कर सकता। हज़रात गिरामी कदर, इस चीज़ को इस्लाम ने बहुत अरसा पेशतर तस्लीम कर लिया था और ये बात कही थी, वल्लदीन यरमून अल-मुहसना सुम्म लम यातू बिअरबाती शुहादा फजलिदूहुम समानीन जल्दतन वला तकबलू लहुम शहादतन अबदा, कि वो लोग जो पाक दामन औरतों पे तोहमत लगाते हैं और फिर अपनी तोहमत की तायीद के अंदर चार पूरी गवाहियों को लेके नहीं आते, ऐसे लोगों को 80 करोड़ों की सजा मिलनी चाहिए, इसलिए कि उन्होंने पाक दामन औरतों को बदनाम किया, उनकी करेक्टर असैसिनेशन की है। हजरात ग्रामी कदर, कज़फ़े कज़फ़ल मुहसनात, उससे कहीं ऊपर की बात यह है कि हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क़दस को बदनाम करने की जस्तजू की जाए, नापाक जसारत की जाए, आपकी शान क़दस के अंदर गुस्ताहियाँ की जाएँ। डिफेमेशन के साथ साथ तोहीन अदालत के कवानीन को भी वदा किया गया और ये बात कही गई कि कोई इंसान भी किसी एक अदालत की तोहीन नहीं कर सकता, इसलिए कि अगर अदालत की तोहीन होगी तो कानून मजाह बन जाएगा, हर बंदा उठ के अदालत को गाली देना शुरू करेगा तो कानून के निफाज के अंदर रुकावटें पैदा होना शुरू हो जाएंगी। हजरात ग्रामी कदर, लेकिन जिस वक्त हजरत रसूलुल्लाह की ज़ात क़दस के दिफा की बात आई और आपकी ब्लैस्फेमी के हवाले से कवानीन के इजरा की बात आई तो ऐसे आलम में अक़वाम मगरिब ने अपने ही कायम करदा असूलों को मुनहदम करना शुरू कर दिया और इस बात का प्रोपेगंडा प्रचार करना शुरू कर दिया कि हम हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम की शान अकदस में होने वाली गुस्ताहियों को नहीं रोक सकते। अगर मैं आज औरत माज के बारे में कमेंट करता हूं तो मेरी पोस्ट को डिलीट कर दिया जाता है, मुझे थ्रेट किया जाता है, मुझे वार्निंग दी जाती है कि मेरे पेज को रिमूव कर दिया जाएगा, इसलिए कि मैंने उन नहलाक बाख्ता नापाक और नजस औरतों की मुहालफत की है जो इस मुल्क के अंदर हम जिंसियत को फ़रोग देना चाहती हैं, इस मुल्क के अंदर बदकिरदारी और बेहयाई को फ़रोग देना चाहती हैं, लेकिन मगरब के वो असूल और ज़ाबते और उनके इदारों और उनके पेजेज और उनके मीडिया के असूल और ज़ाबते उस वक्त कहाँ पर जाते हैं जब सैयदुल अरब वल अजम इमामुलमुत्तकीन वल अबरार हजरत अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन हजरत खातमुन नबीयीन जो कि 1.5 अरब इंसानों के मुक्तदार पेशवा हैं, जब उनकी शान अकदस के अंदर गुस्ताही की जाती है तो ऐसे आलम में इसको जमहूरियत के टाइटल के नीचे, आज़ादी इजहार के टाइटल के नीचे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के टाइटल के नीचे कबूल करने की बातें की जाती हैं। हजरात ग्रामी कदर, एक तरफ मारूजी कवानीन हैं जो कि धोखे पे मबनी हैं, नाइंसाफ़ी पे मबनी हैं, और इसके अंदर एक तरफ जो है तराजू को हम कर दिया गया है जिसका मकसद ये है कि रसूल अकदस और रसूल हाशमी अलैहिस्सलाम की शान अकदस के अंदर गुस्ताहियाँ करने वाले अनासर को आज़ादी इजहार की छतरी के नीचे जगह दी जाए। हजरात ग्रामी कदर, एक बात तो यह है, इनाद किसके साथ है, बुगस किसके साथ है? रसूल हाशमी ने कायनात को क्या दिया? आपने कायनात को शर्म का पैगाम दिया, हया का पैगाम दिया, इंसाफ का पैगाम दिया, अदालत का पैगाम दिया, हिम्मत का पैगाम दिया, दयानत का पैगाम दिया, फहम का पैगाम दिया, फरासत का पैगाम दिया, हिकमत का पैगाम दिया, जन्नत का पैगाम दिया, हिदायत का पैगाम दिया, नूरानियत का पैगाम दिया, सुन्नत का पैगाम दिया, शर्फ इंसानियत को इतना बुलंद कर दिया कि हिंदू शायर को भी ये बात कहना पड़ी, आदमियत का गरज सामा मुहैया कर दिया और 1 अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया। हजरात ग्रामी कदर, ये शो आपकी शान कदस में गुस्ताहियाँ की जाती हैं, दर हकीकत ये आपकी शान कदस के अंदर गुस्ताहियाँ फकत नहीं होती बल्कि
इनका मकसद इस्लाम की तालीमात से लोगों को बदगुमान करना, बदजन करना और उनके दिमागों में इस बात को डालना है कि इस्लाम की दावत इंतहा पसंदी की दावत है, शिद्दत पसंदी की दावत है, इंसानी हकूक की वायलेशन है, इंसानी हकूक को गसब करने की दावत है, हुर्रियत फिक्र और आज़ादी इजहार को दबाने की दावत है, ना इंसाफी की दावत है, शिद्दत पसंदी की दावत है, औरतों के हकूक को दबाने की दावत है, पसमानदा तबकात को दबाने की दावत है। हजरात ग्रामी कदर, एक तरफ तो ये पिक्चर है जो मैंने आप हजरात के सामने बयान की है, दूसरी तरफ वो पिक्चर है जिसका मुद्दई खुद इस्लाम है, हमारा मदहब है। हजरात ग्रामी कदर, वो पिक्चर क्या है? वो पिक्चर ये है कि कायनात में हर गाली देने वाला मुसलमान, जो मुसलमान को गाली देता है वो फिस्क का इर्तिकाब करता है, लेकिन जो हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस के अंदर गुस्ताही का इर्तिकाब करता है, दर हकीकत वो इर्तदाद का इर्तिकाब करता है, दर हकीकत वो अपने कुफर के ऊपर मोहर तस्दीक को सबत करता है, और कुफर भी ऐसा कुफर कि जिसकी अब दुनिया के अंदर कानून की गिरफ्त में आ जाने के बाद कोई सुनवाई नहीं है। हजरात ग्रामी कदर, एक बंदे ने माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह दीन इस्लाम को गाली दी हो, हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस में गुस्ताही की हो, कानून की गिरफ्त में नहीं आया या उसके ऊपर कोई पक्का मुसलमानों का गिरोह शाहिद नहीं हुआ, वो बच निकला, तोबा ताइब हो गया, मुसलमान हो गया, उसका केस और है। लेकिन जो शख्स इस हालत के अंदर के जब उसने हरदा सराई की थी, जब गुस्ताही की थी, उसकी गुस्ताही मंदर आम के ऊपर आ गई और उसकी गुस्ताही के शाहिद मुसलमान जो थे खड़े हो गए, अब ऐसे आलम के अंदर उसकी माफी की कोई गुंजाइश दुनिया के किसी कानून के यहां पर मौजूद नहीं है। हजरात ग्रामी कदर, इस ज़िमन के अंदर सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो तरह के वाकयात मिलते हैं। एक वाकयात वो हैं जिनके अंदर आपने अपनी शान कदस में गुस्ताहियां करने वालों को वाजिबुल कत्ल करार दिया, जिसकी मिसाल काब इब्ने अशरफ का वाकया है कि काब इब्ने अशरफ जो कि हजरत रसूलुल्लाह को ईजा दिया करता था, अहले इस्लाम के बारे में, आपकी ज़ात कदस के बारे में, मुसलमान औरतों के बारे में हरदा सराई किया करता था, हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम ने ये अल्फाज फरमाए, कौन है जो काब इब्ने अशरफ को पकड़े, इसकी जुबान को रोके। मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह तआला उन्होंने जब हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम की तबीयत के अंदर मौजूद गुस्से को देखा तो उन्होंने इस बात का फैसला किया कि मैं आपकी इस फरमान मुबारक पर अमल करके आपके कलेजे को ठंडा करने की कोशिश करूंगा। हजरत ग्रामी कदर, मोहम्मद बिन मसलमा ने काब इब्ने अशरफ को मौत के घाट उतारा, हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम की बारगाह रिसालत माब में हाजिर हुआ। हजरत मोहम्मद बिन मसलमा आपकी बारगाह रिसालत माब में हाजिर हुए काब इब्ने अशरफ को मौत के घाट उतारने के बाद तो हजरत रसूलुल्लाह ने समर का ऐलान फरमा दिया, वह चेहरे कामयाब हुए जिन्होंने ये काम किया है। हजरत ग्रामी कदर, दूसरी अबू राफ़ा यहूदी जो कि किले का चौबदार था और शान अकदस में हजरत रसूलुल्लाह की गुस्ताहियों का इर्तिकाब किया करता था, हजरत ग्रामी कदर अब्दुल्ला इब्ने अतीक रजी अल्लाह तआला उन्होंने एक दस्ते के हमरा उसका ताकुब किया किले के अंदर, एक तरीके से किले में दाखिल हुए और किले में दाखिल होने के बाद एक तरीके से घात लगाकर उसको मौत के घाट उतारा। अबू राफ यहूदी को मौत के घाट उतारने के बाद जब आप वहां तेजी से निकले तो आप जस लगाते हुए किले से बाहर निकलने लगे, अंदाजे की गलती से आपकी पंडली मुबारक के अंदर चोट लग जाती है, आपकी पंडली की हड्डी टूट जाती है। हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम की बारगाह रिसालत माब में हाजिर हुए, हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम ने आपकी पंडली मुबारक के ऊपर अपने दस्ते अकदस को रखा, यूं महसूस हुआ जिंदगी के अंदर कभी चोट लगी ही नहीं थी। हजरत ग्रामी कदर, हड्डी का दम मुंदमिल हो गया। एक तरफ ये वाकयात हैं कि अस्मा बिनते मरवान हजरत रसूल अकदस की शान अकदस के अंदर गुस्ताहियां करती है तो हजरत उमैर इब्ने अदी रजी अल्लाह तआला ने उसको मौत के घाट उतार देते हैं, और एक तरफ ये वाकयात हैं कि नबीना सहाबी की लोंडी हजरत रसूलुल्लाह की शान अकदस में गुस्ताहियां करती है। नाबीना सहाबी को अपनी लोंडी से बड़ी ही मोहब्बत है, बड़ा ही प्यार है, लेकिन रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताहियां सुनने के बाद नाबीना सहाबी इस बात का फैसला करता है कि मैं नबीना होने के बावजूद रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताहियों को बर्दाश्त नहीं कर सकता। हजरत ग्रामी कदर, अपनी लोंडी को मौत के घाट उतार दिया, कानूनी एतबार से उसका खून रायगा चला गया। हजरत ग्रामी कदर, जहां पर ये वाकयात है जिनके अंदर
शान अकदस में गुस्ताहियां करने वालों के लिए मौत की सजा को मुकर्रर किया गया। वहीं पर बाज लोग इसके काउंटर आर्गुमेंट के तौर पे इस सजा को डिल्यूट करने के लिए, सजा को खत्म करने के लिए, इस सजा के हवाले से शकूक व शुबहात को पैदा करने के लिए हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से उन वाकयात को पेश करते हैं जहां पर आपने अपनी गुस्ताहियां करने वालों को मुआफ किया, जहां पर आपने अपनी जात कदस की जिरा करने वालों को मुआफ किया। हजरत ग्रामी कदर वाकयात दोनों ही सच्चे हैं, वाकयात दोनों ही हक हैं, वाकयात दोनों ही सच हैं, लेकिन हमारा इसरार इस बात के ऊपर क्यों है कि हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताहियां करने वालों को सजाए मौत मिलनी चाहिए और हम उन वाकयात से इस्तंबात क्यों नहीं करते, उन वाकयात से इस्तदलाल क्यों नहीं करते कि जिन वाकयात के अंदर शान रिसालत में गुस्ताहियां करने वालों को माफ कर दिया गया। हजरत ग्रामी कदर बात को मैं यूं समझाना चाहता हूं, वो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक था कि आप अपनी शान अकदस में गुस्ताहियां करने वालों को कानूनी एतबार से जो सजा बनती थी वो देते। इसी तरह चूंकि आपकी जात अकदस के ऊपर जिरा की गई, आपकी शान अकदस में गुस्ताही की गई, आपको पूरा पूरा हक हासिल था कि आप इस मुजरम और इस जुर्म का इर्तिकाब करने वाले को अपने होते हुए मुआफ कर देते। अब हजरत रसूलुल्लाह इस आलम मौजूदात के अंदर मौजूद नहीं है, आप यहां से तशरीफ ले जा चुके हैं, सदा का तय्युन फरमा चुके हैं कि जो आपका शातिम है वो वाजिबुल कत्ल है, जो आपका शातिम है उसको फांसी के फंदे के ऊपर चढ़ना चाहिए, जो आपका शातिम है उसको सजाए मौत मिलनी चाहिए। हजरत ग्रामी कदर हमारे पास ये हथियार मौजूद नहीं है कि हम हजरत रसूल अकदस अलैहि सलाम ने जो सजा अपने शातिम के लिए मुकर्रर की है उस सजा के अंदर तखफीफ करके उसकी आजादी की बात करें, इसलिए कि आज साहिब हक हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, आज पैगंबर जमा हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। अगर वो होते, खुद जलवा फरोश होते, खुद तशरीफ फरमा होते तो आप अपने शातिम की हका को मुआफ कर देते, ये आपकी बात थी, लेकिन चूंकि आज आप हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, आपने जिस सदा को मुकर्रर किया है अब उस सदा को आपकी हक तलफी करने वाले से उठाने का इख्तियार न किसी हाकिम के पास है, न किसी मुल्ला के पास है, न किसी मुफ्ती के पास है, न किसी मुज्तहिद के पास है। अब एक ही बात होगी कि हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताही कर इर्तिकाब करने वाले को वाजिबुल कत्ल करार देकर रियासत इस्लामिया से इस बात का मुतालबा किया जाए कि जिसने हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताही की है, अहले इस्लाम और अहले दीन इस बात का मुतालबा करते हैं कि उसको सदाए मौत मिलनी चाहिए। हजरत ग्रामी कदर बाद लोग इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर कायम करदा 295 सी के कानून के बारे में लपकुशाई करते हैं और ये बात समझते हैं कि शायद 295 सी का कानून जो है मुल्क के अंदर जो है तबकाती कश्मकश को हवा देता है, मुल्क में शिद्दत पसंदी को हवा देता है, मुल्क के अंदर इसके नतीजे के अंदर माजल्ला सुम्मा माजल्ला अनारकी पैदा होती है। और हमारे मुल्क के गवर्नर ने एक मरतबा सलमान तासीर ने यह बात कही थी, माजल्ला सुम्मा माजल्ला माजल्ला सुम्मा माजल्ला नकले कुफर कुफर नबाशद के ये ब्लैक लॉ है। हजरत ग्रामी कदर उसने ये बात कही, अल्लाह तबारक व ताला ने उसके रोब और दबदबे को खाक में मिला के रख दिया। जब वो मरा तो हजरत ग्रामी कदर जगह जगह मराकज और मसाजिद के अंदर हुकूमत वक्त ने राबते किए कि उसकी नमाज जनाजा को पढ़ाने के लिए इमाम चाहिए। हजरत ग्रामी कदर मरकज कुरान और सुन्ना के अंदर भी इस हवाले से मेरे दोस्त अहबाब जिनके वालिदे ग्रामी उन दिनों के अंदर गवर्नर हाउस की एक सीनियर पोस्ट में मौजूद थे, उन्होंने मुझसे राबता किया। हजरत ग्रामी कदर मैंने कहा शातमे रसूल का जनादा इस मरकज का इमाम नहीं पढ़ा सकता। हजरत ग्रामी कदर हत्ता के बादशाही मस्जिद जो कि औकाफ की मस्जिद है उसके इमाम ने भी शातमे रसूल के जनादे को पढ़ाने से इनकार कर दिया। हजरत ग्रामी कदर इसका मकसद यह है, जो बात समझाने का मतलब आपको यह है कि हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में बनने वाला यह कानून जिसके बारे में कई मरतबा झूठा प्रोपेगंडा करके इस कानून के मुख्तलिफ तरह के सुकम जो है लोगों के सामने उजागर करने की बातें की जाती हैं, हजरत ग्रामी कदर इसके मिस यूज की बातें की जाती हैं। हजरात में आपके सामने आज इस बात को रख देना चाहता हूं, मुझे यह बात बतलाइए क्या 302 के कानून को मिस यूज नहीं किया जाता, क्या कत्ल के कानून को मिस यूज नहीं किया जाता, क्या गवाह के कानून को मिस यूज नहीं किया जाता। हजरत ग्रामी कदर दुनिया का वह कौन सा कानून है
कि जिसको एक्सप्लॉइट नहीं किया जाता वो कौन सा कानून है जिसको मिसयूज नहीं किया जाता। अगर बाकी कवानीन को मिसयूज करने की सूरत के अंदर के बावजूद उनको बरकरार रखना इसलिए जरूरी है, अगर उन कवानीन को खत्म कर दिया जाए तो सदाए मौत का पूरा तसव्वुर ही खत्म हो जाएगा, जुल्म का रास्ता रोकने का मुकम्मल तरीका ही खत्म हो जाएगा। हजरात ग्रामी कदर बिल्कुल बाइन ही ये बात हम भी कह देना चाहते हैं, अगर 295 सी के कानून को मुनहदम कर दिया जाए, 295 सी के कानून को हटा दिया जाए, 295 सी के कानून को मिटा दिया जाए, तो हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताहियों का इर्तिकाब करने वालों का रास्ता कानूनी तौर पर रोकने की बजाय फिर कोई गाजी अलमदीन शहीद पैदा होगा, कोई आमिर अब्दुर्रहमान चीमा पैदा होगा, कोई और हजरत रसूलुल्लाह का परवाना पैदा होगा। जब कानून नहीं होते ऐसे आलम में शात में रसूल की गर्दन को उड़ाने के लिए फिर मुहिब्बान रसूल मैदान अमल में उतर आते हैं। जब कवानीन मौजूद होते हैं तो कानून के दायरे में रहते हुए फिर ट्रायल की बात होती है, फिर मुकदमे के चलाने की बात होती है, फिर जवाबी दलाइल को देने की बात होती है। हजरात ग्रामी कदर एक मुदाकरा जो कैथेड्रल के चर्च में मुनक्किद हुआ था और उसमें ब्लैस्फेमी लॉस के बारे में लपकुशाई की गई, वहां पर मेरे सामने मसीहियों का बहुत बड़ा इज्तिमा मौजूद था। हजरात ग्रामी कदर में दलील देता रहा, वो दलील के जवाब के अंदर इसरार करते रहे, मेरी गैरत ईमानी ने मजीद दलाइल देने की बजाय मोहब्बत का रास्ता इख्तियार कर लिया, बेताबी का रास्ता इख्तियार कर लिया। मैंने मसीहियों के इस इज्तिमा में खड़े होकर सरेआम ये बात डंके की चोट कही थी। मरकज़े हाला के तालिब इल्म भी उस प्रोग्राम के अंदर मौजूद थे। मैंने कहा जो हजरत रसूलुल्लाह का शातिम है उसको कैथेड्रल के गिरजे की सलीब के साथ लटका दिया जाएगा, लेकिन हजूर कदस की शान कदस के अंदर किसी किस्म की गुस्ताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हजरत ग्रामी कदर ये आज जो है हमारे मुल्क के अंदर जिन कवानीन को रेगुलेट करने की बात की जाती है, जिन कवानीन के पर नजर सानी करने की बात की जाती है, जिन कवानीन का रिव्यू करने की बात की जाती है और जिन कवानीन में तरमीम की बात की जाती है, जिन कवानीन को बदलने की बात की जाती है, उनमें 295 सी का कानून सरे फहरिस्त है और इस कानून की मुहालफत करने वाली एनजीओस की औरतें सरे फहरिस्त हैं। ये वही औरतें हैं जिन्होंने 8 मार्च के दिन हम जिंस परस्ती के नारे लगाए, जिन्होंने कौमे लूत के अमल की हिमायत की, जिन्होंने गेज लेस्बियन और ट्रांसजेंडर बायोसेक्सुअल एक्टिविटी की हिमायत की। यही वो औरतें हैं जिन्होंने शाने कदस में हजरत रसूलुल्लाह की शाने कदस में हरदा सराई करने की बकायदा तौर के पर जो है अपने लिए मैरिडेट को हर दौर में मांगा है। हजरत ग्रामी कदर कल तक मुसलमान इस बारे में सवाल करते थे और इस बारे के अंदर उनके जहनों के अंदर शिकालात पैदा होते थे, क्या हर ये औरतें 295 सी के कवानीन को क्यों बदलना चाहती हैं। हजरत ग्रामी कदर इस औरत माँ ने इस हकीकत को वादे कर दिया कि 295 सी के कानून को बदलने के पस मंजर में दर हकीकत उनके नापाक इरादे शामिल थे, नापाक अजाइम शामिल थे, कि जब उन्होंने निकाह के इंस्टीट्यूशन पर हमला किया, जब उन्होंने निकाह को कंडेम किया, जिनाकारी की हिमायत की, बेहयाई बेहमियती और बेगैरती की हिमायत की, तो हजरत ग्रामी कदर उस वक्त उन्होंने हजरत रसूल अकदस और हजरत सिद्दीका कायनात के खिलाफ बाकायदा तौर पर एक पोस्टर को लहराया। उस पोस्टर के अंदर हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्फहमी अटेम्प्ट्स का इजहार किया गया। हजरत ग्रामी कदर ये बात और खुदा हल हो गया कि ये जो औरतें आज 295 सी के कानून के इन्हदाम का मुतालबा करती हैं, दर हकीकत इनके पसे मंजर के अंदर ये मुहर्रक मौजूद है कि वो हजरत रसूल अकदस की शान अकदस में गुस्ताहियां करना चाहती हैं, आपकी करेक्टर असैसिनेशन करना चाहती हैं, आपकी जाते ग्रामी के बारे में बकवास करना चाहती हैं। हजरत ग्रामी कदर हमारे मुल्क में 295 सी का कानून मौजूद है और इस कानून के मुताबिक जो हजरत रसूलुल्लाह का शातिम है वो वाजिबुल कत्ल है, लेकिन माजी के अंदर ज्यादा दूर की बात नहीं, हमने मलूना आसिया को इस मुल्क से फरार होते हुए देखा। हजरत ग्रामी कदर अब भी मदीना की रियासत के लंबरदार और वालिये रियासत मदीना इमरान खान साहब के पास रिपोर्टें जा चुकी हैं कि औरत माज के अंदर
حضرت رسول اقدس کی شان اقدس کے اندر گستاحیاں کی گئی ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ریاست مدینہ کے والی جناب عمران خان صاحب اس موقع پر بلیس فیمی لاس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے مترک ہوتے ہیں کہ نہیں مترک ہوتے، یا خان صاحب کوئی ایسی تدبیر لڑاتے ہیں کہ نہیں لڑاتے کہ جس کے اندر بلیس فیمی کا ارتکاب کرنے والوں کو باقاعدہ طور پر سزا دی جائے؟ وقاص گرایا یہاں سے بھاگا، سلمان حیدر یہاں سے بھاگا، آسیہ یہاں سے بھاگی، عین ممکن ہے کہ خان صاحب جو ہیں کوئی ایسا مزید اقدامات کریں کہ جن کے نتیجے کے اندر عورت مارچ کے اندر گستاحی کا ارتکاب کرنے والی عورتیں بھی کل کلاں کینیڈا یا امریکہ یا کسی اور ریاست کا ویزا یا امیگریشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور وہاں پر جا کر اسلام کو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گمے کے آغاز کے اندر گفتگو کرنا شروع کی ہے. وہ یہ ہے جو اصل بات جس کی طرف میں آپ کی توجہ کو مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ ریاست اسلامیہ کے اندر جہاں پر بلیس فہمی کے قوانین موجود ہیں اور ہمارے نوٹس کے اندر کوئی ایسی بات آتی ہے کہ حضرت رسول اللہ کی شان اقدس میں کسی نے گستاحی کی ہے، تو اس گستاح کو کیفر کردار تک پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس کو پھانسی کے پھندے تک لٹکانے کے لیے اپنے وسائل و توانائیوں کا صرف کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور جن ممالک کے اندر بلاد مغرب کے اندر جہاں پر بلیس فہمی کے قوانین موجود نہیں ہیں وہاں پر بلیس فیمی لاس کو ڈیفیمیشن اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کی طرح لاگو کروانے کی جستجو کرنا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. حضرت رسول اقدس علیہ الصلوۃ والسلام سے جس طرح محبت کرنا ہمارے پر لازم ہے، جس طرح آپ کے مقام اور آپ کے منصب کو پہچاننا ہمارے پر لازم ہے، جس طرح آپ کی ختم نبوت کا اعتراف کرنا ہمارے پر لازم ہے، جس طرح آپ کی اتباع کے لیے اپنی تمام تر صلاحیت اور پوٹینشیل کو صرف کرنا ہمارے پر لازم ہے، اسی طرح بلیس فیمی کے مرتکب وہ لوگ جو شان رسالت کے اندر گستاحیاں کرتے ہیں ان کو پھانسی کے پھندے تک پہنچانا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. حضرات گرامی قدر مجھے یہ بات بتلائیے کہ آپ انشاءاللہ اس ذمہ داری کو بجا لانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ. حضرات گرامی قدر میں آج اگلی بات کرنے سے قبل آج کے اجتماع کے توسط سے خان صاحب کو اس بات کا پیغام دینا چاہتا ہوں، خان صاحب امت مسلمہ بدعملی کے اندر بے عملی کے اندر بڑی بڑھ چکی ہے، لیکن خان صاحب آج بھی امت کا ایمان سلامت ہے، آج بھی امت حب رسول کے جذبات سے سرشار ہے، ہر بات کے پر سمجھوتا کیا جا سکتا ہے لیکن حرمت رسول اللہ کے پر سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. کسی بھی شخص نے اگر شان رسالت میں گستاحی کا ارتکاب کیا، پوسٹروں کو لڑایا، خان صاحب ہم طبقاتی کشمکش کو اس ملک میں ہوا نہیں دینا چاہتے، ہم ملک کے آئین اور قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے، ہم ماورائے عدالت قتل کو اس ملک کا شعار نہیں بنانا چاہتے، لیکن خان صاحب اگر حضرت رسول اللہ کی شان اقدس کے اندر خفیہ گستاحی نہیں بلکہ پبلکلی گستاحی ہوگی، قانون حرکت میں نہیں آئے گا، تو یاد رکھیے غازی علمدین شہید اور عامر عبد الرحمن چیما جیسے فردند پھر اس ملک میں پیدا ہوتے رہیں گے، پھر آپ اس بات کو نہیں روک سکتے. حضرات گرامی قدر ہمارا مطالبہ ہے عورت مارچ میں جنہوں نے گستاحی کا ارتکاب کیا ان کو پروب کر کے ان کو سر عام پھانسی کے پھندوں کے پر لٹکایا جائے اور اہل ایمان کے سینوں کو ٹھنڈا کیا جائے، اس لیے کہ اہل ایمان حضرت رسول اللہ کی شان اقدس کے اندر گستاحی کو برداشت نہیں کر سکتے. حضرات گرامی قدر حضرت رسول اللہ کے حوالے سے ہماری ایک اور ذمہ داری بھی ہے جس کو میں آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہمارے والدین نے ہماری کفالت کی، ہمارے سے پیار کیا، ہم سے محبت کی، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ان کے سامنے اپنے کندھوں کو جھکانے کا حکم دیا، ان کے سامنے اف تک نہ کہنے کا حکم دیا، اور بڑھاپے کے عالم میں ان کے لیے دعائے رحمت کرنے کا حکم دیا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے ہمارے رب ہمارے والدین پر رحمت فرما جس طرح بچپنے کے اندر یہ ہمارے اوپر رحمت فرماتے رہے. حضرات گرامی قدر والدین کے احسانات کا تقاضا ان کا ادب کیا جائے، ان کی تعظیم کی جائے، ان کو جھڑکا نہ جائے، ان کو اف نہ کہا جائے، ان کے سامنے کاندھوں کو جھکایا جائے، ان کے لیے دعائے رحمت کی اللہ کی بارگاہ میں آ کے استدعا کی جائے. حضرات گرامی قدر لیکن سچی بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات اللہ تعالی کی قسم ہے والدین سے بہت زیادہ ہیں. حضرات گرامی قدر آپ نے ہمیں اندھیروں اجالوں کا پتا دیا،
आपने हमें हलाल और हराम का पता दिया, आपने हमें ऊंच और नीच का पता दिया, आपने हमें शिरक और तौहीद का पता दिया, आपने हमें जिंदगी गुजारने का सलीका तरीका बतलाया। हजरत ग्रामी कदर, अगर हम हजरत रसूलुल्लाह के अहद मुबारक में होते तो आपके पैमाना वुजू को उठाना अपने लिए शर्फ समझते, आपके हुजरा आली में झाड़ू को लगाना अपने लिए बाईस एजाज समझते, आपकी सवारी की रकाब को थामना हमारे लिए बाईस फखर होता, आपके नालन मुबारक को उठाना हमारे लिए बाईस सद इफ्तार इज्जत होता। हजरत ग्रामी कदर, आपके हुक्म की तामील करना हमारे लिए मुसर्रत की इंतहा होती, लेकिन हम इतने खुशनसीब नहीं थे, हमने वज़ुहा के चेहरे को नहीं देखा, हमने बल्लई की जुल्फों को नहीं देखा, हमने मादागल बसरुआ मातगा वाली निगाह को नहीं देखा, हमने अलम नशरा के सीने को नहीं देखा। लेकिन हजरत ग्रामी कदर, अब हम वो काम तो कर सकते हैं जिनका हुक्म हजरत रसूलुल्लाह ने करने का हुक्म दिया है, उन कामों में जहां पर आपकी मोहब्बत शामिल है, जहां पर आपकी इत्तिबा शामिल है, जहां पर आपके शातिम को मौत के घाट तक पहुंचाने की जस्तजू करना शामिल है, वहां पर हजरत रसूलुल्लाह का यह हक भी है कि आपकी जाते गिरामी के ऊपर दुरूद भेजा जाए। अल्लाह तबारक व ताला इस अमर का ऐलान फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, बेशक अल्लाह और उसके बरगदीदा मलाइका हजरत रसूलुल्लाह की जाते कदस के ऊपर दुरूद भेजते हैं। ओ ईमान वालो, तुमने भी अगर बुलंद होना है तो हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस के अंदर दुरूद व सलाम को भेजा करो। हजरत ग्रामी कदर, हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस में दुरूद भेजना यह कोई मामूली काम नहीं। जो एक मरतबा हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस में दुरूद भेजता है, अल्लाह से आपके लिए दुरूद की दुआ मांगता है, अल्लाह दस मरतबा उसके ऊपर दुरूदों का नजूल फरमाते हैं। और हजरत ग्रामी कदर, जो भेजता ही रहता है, जो भेजता ही रहता है और इतना भेजता है कि अपने कुल वदीफे को इसी दुरूद के साथ खास कर देता है, फिर उसको क्या शर्फ हासिल होता है? अल्लाह तबारक व ताला उसके सब गुनाहों को मुआफ कर देते हैं और सारे गमों को दूर फरमा देते हैं। हजरत ग्रामी कदर, हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम के हमारे ऊपर मजीद एक अहम एक दो अहम हकूक उनका जिक्र करना बाकी है। इंशाल्लाह आइंदा खुतबात जुमा में इन बातों को आप हजरात के गोश गुदार किया जाएगा। अल्लाह तबारक व ताला में सही मानों में हजरत रसूल अकदस अलैहिस्सलाम के हवाले से जो जिम्मेदारियां हम पे आयद होती हैं, उन जिम्मेदारियों को बजा लाने की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار। हजरात ग्रामी कदर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के हवाले से आपकी अजमत का एतराफ़ करना, आपसे मोहब्बत करना और आपकी तिबा करना यह हर मुसलमान के लिए लाजिम है। आपकी तिबा करने के साथ साथ आपके गुस्ताख को मौत के घाट उतरवाने के लिए कानूनी सतह के ऊपर जस्तजू करना यह भी हम सब की जिम्मेदारी है। हालिया याम में औरत मार्च में सरेआम सरे बाजार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हजरत रसूलुल्लाह की शान कदस में गुस्ताही का इर्तिकाब किया गया, लेकिन ता हाल इस बात का कोई नोटिस नहीं लिया गया। मुस्तकबिल में क्या होता है हमें कुछ पता नहीं, लेकिन हजरत ग्रामी कदर यह बात मुसलमानों के लिए किसी भी एतबार से काबिल कबूल नहीं है। मुसलमान इस हवाले से कतई तौर पर समझौता करने के लिए तैयार नहीं हैं। हमें सीरत रसूल से यह पैगाम हासिल हुआ कि हजरत रसूलुल्लाह के शातिम की सजा मौत है, चुनाचे काब इब्ने अशरफ को हजरत मोहम्मद इब्ने मसलमा ने मौत के घाट उतार दिया और अबू राफ यहूदी को अब्दुल्ला इब्ने अतीक ने मौत के घाट उतार दिया। और हजरत ग्रामी कदर, अल्लाह तबारक व ताला के पैगम्बर के साहबी उमैर इब्ने अदी ने
अस्मा बिनत मरवान नामी गुस्ताहा औरत को मौत के घाट उतार दिया। हजरात ये शरफ है अहले सुन्नत का अहले हदीस का कि हमारे अजीम इमाम जिनके बारे में जहलम के अंदर बैठा हुआ एक गुस्ताह साहबा और गुस्ताह इमा लब कुशाई करता है इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, हजरत शेखुल इस्लाम ने एक मुस्तकिल किताब को तहरीर फरमा दिया अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल। हजरत इब्ने तैमिया ने उसमें अदिल्ला के साथ दलाइल के साथ किताब व सुन्नत के दलाइल और आसार साहबा और आसार इमा से इस बात को साबित किया कि हजरत रसूलुल्लाह के शातिम की सजा मौत है और इसके ऊपर किसी किस्म का समझौता किसी किस्म का कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। हजरत ग्रामी कदर चुनाचे अहले इस्लाम की यह भी जिम्मेदारी बनती है कि आपकी तिबा आपकी मोहब्बत और आपकी इताअत के साथ साथ आपके जो शातिम हैं उन्हें सदाए मौत के फंदे तक पहुँचाने की जस्तजू करें। हम हान साहब से मुतालबा करते हैं कि जिन औरतों ने पब्लिक अली हजरत रसूलुल्लाह की शान कदर में गुस्ताही की है उन्हें सदाए मौत दी जाए, क्या आप इस मुतालबे के साथ हैं? हजरत ग्रामी कदर इसके साथ साथ हम ये बात भी समझते हैं कि हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मोहसिन हैं और हमारे अकेले के मोहसिन नहीं, फकत मोहसिन इस्लाम नहीं बल्कि मोहसिन इंसानियत हैं। इंसानियत को आपने बहुत कुछ दिया है, अहले इस्लाम को जो कुछ आपने दिया वो तो अपनी जगह पर है। हजरत ग्रामी कदर किसने जर्रों को उठाया, ये हिंदू शायर को बात कहना पड़ी, किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, आदमियत का गरज सामा मुहैया कर दिया और एक अरब ने आदमी का बोल भला कर दिया। हजरत ग्रामी कदर माइकल हार्ट को यह बात कहनी पड़ी, ही वॉज द ओनली मैन इन द ह्यूमन हिस्ट्री हु वॉज सुप्रीमली सक्सेसफुल इन बोथ सेकुलर एंड रिलीजियस फेजेस ऑफ लाइफ, कि वो कायनात का वाहिद रहनुमा है जो दुनिया रूहानियत का भी इमाम है, दुनिया मादियत का भी इमाम, वो मस्जिद का भी इमाम है, रियासत का भी इमाम, वो हुलिये का भी इमाम है, लिबास का भी इमाम, वो अकायद का भी इमाम है, इबादात का भी इमाम, वो मामलात का भी इमाम है और आलम मौजूदात का भी इमाम, वो आलम बरज़ख का भी इमाम है और आलम हशर का भी इमाम। हजरत ग्रामी कदर आपकी ज़ात क़दस ने हमारे ऊपर जो एहसानात किए हैं हम उनका बदला चुकाने से कासिर हैं। हमने वजुहा के चेहरे को नहीं देखा, हमने वल्लैल की जुल्फों को नहीं देखा, हमने मादागल बसर व मातगा वाली निगाह को नहीं देखा, हमने आपकी सोहबत को नहीं पाया, हमने आपकी संगत को नहीं पाया, हमने आपके सामने जानुए तलम्मुस को तय नहीं किया, हमने बिलमुशाफा आपके चेहरा पुर नूर की जियारत नहीं की, लेकिन हजरत ग्रामी कदर आपकी तालीमात पर आपके रिशादात पर आपकी अहादीस पर तो अमल करना हमारे लिए मुमकिन है। हजरत ग्रामी कदर इसके साथ साथ जिस तरह वालिदैन के लिए दुआए खैर होनी चाहिए इसी तरह आपकी ज़ात क़दस के ऊपर भी दुरूद और सलाम को भेजना चाहिए। जो एक मरतबा दुरूद भेजता है अल्लाह 10 मरतबा उसके ऊपर दुरूद भेजते हैं और जो भेजता ही रहता है अल्लाह उसकी खताओं को भी मुआफ़ कर देते हैं और उसके गुनाहों को मुआफ़ करने के साथ साथ उसके गमों को भी दूर फरमा देते हैं। हजरत ग्रामी कदर हजरत रसूल अक़दस की शान अक़दस में दुरूद को भेजना ये बहुत बड़ी सआदत की बात है, बहुत बड़े फ़ायदे की बात है, बहुत बड़ी खैर की बात है। अल्लाह तबारक व तआला इस खैर के काम में सब हम सबको जो है हिस्सा डालने की और हिस्सा लेने की तौफीक दे। हजरत ग्रामी कदर अभी हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हवाले से जो हमारी जिम्मेदारियां हैं आपकी ज़ात अक़दस के हवाले से उनके बयान सिलसिला जारी और सारी है इंशाल्लाह। बाकी मानदा बातों को आइंदा खुतबात जुमा में आप हजरात के गोश उदार किया जाएगा। सरे दस्त एक अहम कॉन्फ्रेंस के हवाले से ऐलान है कि रावी रोड जिसमें जलसा आम से हिताब करते हुए जलसा सीरत से हिताब करते हुए हजरत अल्लामा शहीद हजरत हबीबुर रहमान अपने रुफका के समेत जो थे वो जाम शहादत को नोश कर गए। हजरत ग्रामी कदर उसी रावी रोड के मुकाम के ऊपर जो है वो शहदाए अहले हदीस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है जिसके बाहर इश्तहारात भी मौजूद हैं। हजरत ग्रामी कदर आप तमाम अहबाब जो हैं इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें ताकि मरकजी जमीयत के कायदीन और हजरत अल्लामा शहीद के रुफका और उनके जो वरासा हैं उनके हवाले से उनके मिशन के हवाले से और किताब और सुन्नत की अमलदारी के हवाले से जो बातें करें आप तमाम लोग उससे मुस्तफीद हो सकें। अल्लाह तबारक व ताला हम सब का हामी और नासिर हो। इन अल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान व इताइज़िल कुरबा व यनहा अनिल फहशाई वल मुनकर वल बगी। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन।